काकर बिल्ला, काकर बिल्ला, कौन बनेगा काकर बिल्ला। क्या रे वीर, क्या कर रहा है रे? युवा सो रहा है क्या? सो रहा है बैठे बैठे? तो मुँह दिखा दो अपना, मुँह दिखा दो रे। तो हेलो दोस्तों, गुड नाइट। तो बताइए आप लोग क्या कर रहे हैं? खाना पीना खाए कि नहीं? रात हो गया है, 8:30 बज गए है। खाइए पीजिए। बहुत गोरा बोले कि हमको भूख नहीं है। भूख कैसे लगेगा? एक किस्म के तरकारी बनाओगे, सब्जी बनाओगे तो थोड़ी भूख लगेगा। 2-3 किस्म के तरकारी बनाओ, सब्जी बना, 2 रोटी इसमें 2 रोटी उसमें 2 रोटी उसमें, पेट भर जाएगा। खाने का तरीका चाहिए दोस्तों, ऐसे थोड़ी खाना घोटाएगा। भाजी बनाइए, थोड़ा सब्जी बनाइए, थोड़ा चटनी बनाइए, थोड़ा दाल बनाइए, देखिए तब जाके खाना खाइए चटकदार। तो बाय दोस्तों, गुड नाइट। फिर कल मिलते हैं अगले वीडियो में।